વધુ એક રફતાના રાક્ષસે એક યુવકનો ભોગ લીધો અમદાવાદ શહેરમાં અકસ્માતનો સિલસિલો યથાવત છે દાણી લીમડા વિસ્તારમાં પોલીસ લાઇન પાસે એક માતેલા સાંઢ રસ્તામાં અમદાવાદ કોર્પોરેશનના ડમ્પરે એક અઢાર વર્ષના અમન શેખ નામના નવ યુવાનનું બે કાળજીથી વાહન ચલાવતા અકસ્માત કરી મૃત્યુ નિપજાવ્યું હતું ડમ્પર ચાલકની ટ્રાફિક પોલીસ દ્વારા ધરપકડ કરી આગળની તપાસ હાથ ધરવામાં આવી ત્યારે મળનાર યુવકની ડેડ બોડીને પીએમ માટે હોસ્પિટલ ખસેડવામાં આવી डंपर અને ચાલકને પોલીસ સ્ટેશન લઈ આગળની કાનૂની કાર્યવાહી હાથ ધરી પરંતુ આ વિ અકસ્માતની વણઝારનો અંત ક્યારે અને કેવી રીતે આવશે તે જોવાનું રહ્યું કેમેરામેન વિનોદ પરમાર સાથે સત્યડે ન્યૂઝ અમદાવાદ જી મેરા નામ સૈયદ અજુઝ રહેમાનન હું એમએમ કા કાર્યકર્તા હું ઓય એક બસ શું ہوا تھا આ જી આપ જેને દેખના ચાહોગે કે જો બેરામપુરા વો બોર્ડ પરતાઈ જાપે જો સુરેશ પરમ જો રોડ હે तो यहाँ पर जो छः बजे बाद जो गाड़ियाँ चालू होती है बड़े जो ट्रक आते हैं डंपर ये चालक आते हैं तो ये बेफाम गाड़ियाँ चलाते हैं और ये पहला वाक्य यहाँ पे नहीं बना है तो आपके चैनल के माध्यम से हम अहमदाबाद कॉरपोरेशन से ये गुजारिश चाहिए कि, कि जो ये आपने जो पेटा कॉन्ट्रेक्टर को जो कॉन्ट्रेक्ट देते हो तो वो पेटा कॉन्ट्रेक्टर को खास ये चीज की आप रिक्वायरमेंट रखो कि भाई जो बंदे ट्रक चलाते हैं जो ड्राइवर होते हैं कि उनके पास लाइसेंस हैवी गाड़ियों का होता है अगर अभी भी गाड़ियों का लाइसेंस होता है तो उनके पास ट्रेनिंग कितना टाइम की दी जाती है और उस पर जो ये लोग जब कॉरपोरेशन जब इन लोगों को कांटेक्ट दे देते तो पेटा कॉन्ट्रैक्टर यूपी बिहार के जो भी है बंदों को लाकर 500 600 रुपये के रोज पर वो गाड़ी चलाने दे देते जिसके वो लोग बेफाम गाड़ी चलाते दारू पी चला के गाड़ी चलाते और यहाँ के मासूम जनता जो लोग जो रोड पर सोते हैं जो रोड पर रहते हैं जो गाड़ी चलाते तो वो उनको अपने हड़पेत में ले लेते आज ही आपने एक वाक्य देखा होगा एक अट्ठारह साल का एक मासूम बच्चा जो रोड पर गाड़ी लेके जा रहा था तो पीछे से डर चालक आया और कुछ ही दस फुट पर एक बम था उसने वो बम भी नहीं देखा है वो कूदा कर उसने उसको हड़पित में ले लिया और आज उसको उसकी जान गंवानी पड़ी है वो अपने पांच बहन का एक ही भाई था और उसके माँ बाप का एक एक लोता एक छोकरा था आज जो ये उसके साथ जो नाइंसाफी हुई है कि आपके चैनल के माध्यम से ये हम ये बोलना चाहिए कॉर्पोरेशन अधिकारियों को, को जो तो मतलब गाड़ी चला कंडक्टर नहीं रखते है कोई चीज की सिक्योरिटी नहीं होती है कोई चीज का भंडारण नहीं होता है और ये पहला वाक्य नहीं है हर फेरी कॉरपोरेशन जैसे जो भी डंपर चालक होते बड़े बड़े वो बेफाम गाड़ी चला के और हर फेरी हर आठ दस दिन में ऐसे वाक्य बनते रहते हैं जिसको मासूमों की जान जाती है और उसको मुआवजा दे के वो जान की कीमत का कॉर्पोरेशन सौदा कर लेती है तो आज मैं आपके चैनल के माध्यम से ये बोलना चाहूँगा कि किसी की जान की कीमत आप पैसों से तोलना चाहोगे कि उसकी जान की कीमत कुछ नहीं होती है आप इसके आगे कार्रवाई करे डंपर चालकों को तो स्ट्रिक्टली बोले कि अगर लाइसेंस उनके पास हैवी गाड़ियों का होता है और छोटी गाड़ियों का लाइसेंस होता है तो हैवी गाड़ी चलाने ना दे और हैवी गाड़ी का लाइसेंस अगर उनके पास होता है तो आपके चैनल के माध्यम से हम ये पूछना चाहेंगे कि भाई उसको ट्रेनिंग दी जाती है अगर ऐसर का लाइसेंस होता है और तुम उनको हैवी गाड़ी दे देते हो डर दे देते दे हो दे या तो फिर कोई जे वगैरह दे देते हो तो वो ऐसे बेफाम गाड़ी चलाते कि उनसे कंट्रोल होती नहीं है और किसी को भी अपनी जान देनी पड़ती है જો તમે આ વિડીયો ફેસબુક પર જોઈ રહ્યા છો તો લાઈક અને ફોલો કરો અને યુટ્યુબ પર જોઈ રહ્યા છો તો અમારી ચેનલ ને સબસ્ક્રાઈબ કરો સત્તરે ડોટ કોમ આઝાદી સમાચારોની